नमस्कार, मैं दिगंबर कश्यप, न्यूरोथेरेपिस्ट। आज हम बात करेंगे घुटना दर्द, नी पेन, घुटने में सूजन आ जाना, ऑस्टियो आर्थराइटिस हो जाना, चलने में, उठने में, बैठने में परेशानी होना, घुटने से कट कट की आवाज आना, या डॉक्टर ने आपको कहा है कि आपके घुटने में गैप आ गया है, आपके घुटने की ग्रीस खत्म हो गई है, आपके घुटने का साइनम फ्लूइड कम हो गया है और आपको सर्जरी करानी पड़ेगी। आपके घुटने की स्थिति बहुत खराब हो गई है, आपको ना चला जाता है, ना आपसे बैठा जाता है, आप करवट भी नहीं ले पाते, ऐसी स्थिति हो गई है। आपकी बॉडी में बहुत सारी डेफिशिएंसी है, आपकी बॉडी में विटामिन डी की कमी है, आपकी बॉडी में कैल्शियम की डेफिशिएंसी है, आपका डाइजेशन ठीक नहीं रहता। आपको घुटने दर्द की समस्या कितनी भी पुरानी क्यों ना हो, आपका वेट चाहे ज्यादा है, उस कारण से आपको दिक्कत आई है, आपका वजन कम है, फिर भी आपको घुटने की समस्या हो गई है, चाहे कारण कोई भी है, चाहे आपकी बॉडी की स्थिति कितनी भी क्रॉनिक क्यों ना हो गई हो, आपकी समस्या कितनी भी बड़ी क्यों ना गई हो, आप विदाउट मेडिसिन भी ठीक हो सकते हैं। आपको सर्जरी की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, आपको स्टेरॉइड्स की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, आपको पेन किलर की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, केवल आपको कुछ दिन न्यूरोथेरेपी का ट्रीटमेंट लेना है। तो आइए देखते हैं कैसे करते हैं हम घुटने का ट्रीटमेंट, और एक छोटे से ट्रीटमेंट से हम इमीडिएटली अपने घुटने में कैसे आराम पा सकते हैं। तो आइए जानते हैं। अगर आपको घुटना दर्द है, घुटने में कट-कट की आवाज आती है, घुटने में सूजन आ गई है, ऑस्टियो आर्थराइटिस हो गया है, चलने में, उठने में, बैठने में बहुत परेशानी है, या डॉक्टर ने आपको ऑपरेशन की सलाह दी है, तो ये ट्रीटमेंट बहुत इफेक्टिव है। आपको चलने में जो दिक्कत हो रही है, उठने बैठने में दिक्कत हो रही है, या डॉक्टर ने ऑपरेशन के लिए जो कहा है, वो समस्या आपकी बिल्कुल ठीक हो सकती है। पेशेंट को इस प्रकार से लिटाना है और हमें पेशेंट के पैरों की साइड बैठना है। सबसे पहले पैर को इस प्रकार से, यानी कि घुटने को चारों तरफ से रबिंग कर दी। अंगूठे उंगली की मदद से चारों तरफ से क्लॉकवाइज करना है। जो नी कैप है उसको फ्री करना है, इस पॉइंट का नाम ही नी कैप फ्री होता है। अंगूठे की मदद से कैप को फ्री करना है। कुछ लोगों को घुटने में कट कट की आवाज आती है, कई बार ऐसा लगता है घुटना लॉक हो गया है। अपनी हथेली से जो मसल्स नीचे की ओर आ जाती है उसे ऊपर की ओर चढ़ाना, पास पास पॉइंट बनाने। इसके बाद ये पैर हमें यहां रखना है एडी की मदद से, और पेशेंट को पैर मोड़ने के लिए कहना, पास पास पॉइंट बनाने। इस प्रकार से फिर देखेंगे ये तकिया हमें यहां रखना है और दूसरा तकिया इस प्रकार से ये क्रॉस करके रखना है। ये पोजीशन बननी चाहिए। ये पैर हमें यहां रखना है, लेकिन इस पर प्रेशर नहीं है, केवल सपोर्ट के लिए है। और दूसरे पैर से पास पास प्रेशर देना है। अब ये वाला पैर यहां रखना है और इससे नीचे की ओर एड़ी तक जाना है। दोनों पैरों से बारी बारी से 5 से 6 राउंड में कर सकते हैं। पेशेंट को एक पैर में दिक्कत है, एक घुटने में दिक्कत है, तो एक में करें, दोनों में दिक्कत है दोनों में करें। बहुत इफेक्टिव ट्रीटमेंट घुटने की सभी समस्याओं के लिए। दोस्तों, अभी आपने इस वीडियो के माध्यम से जाना क्यों होती है घुटने दर्द की समस्या, कैसे हम उसका ट्रीटमेंट करें। अगर आपकी बॉडी में कैल्शियम की कमी है, आपकी बॉडी में विटामिन डी की कमी है, बहुत सारी प्रोडक्ट ऐसे होते हैं जो हम खान पीन से भी अपनी बॉडी में कैल्शियम और विटामिन डी तो बढ़ा ही सकते हैं। आप
पालक खा सकते हैं, आप मूली खा सकते हैं, प्याज खा सकते हैं, आप तिल खा सकते हैं, आप अखरोट खा सकते हैं। अखरोट बहुत अच्छा रहता है घुटने दर्द वालों के लिए। आप रात को 2 अखरोट, जैसे गर्मी का समय है, 2 अखरोट रात को पानी में डाल दो, सुबह आप खाली पेट अखरोट खा सकते हैं। आप तिल खाएं, आप रागी का आटा खा सकते हैं, आप दूध पिएं, यानी कि कैल्शियम युक्त आप डाइट लें, खान पीन को ठीक रखें, पानी की मात्रा ठीक रखें। वजन बहुत ज्यादा हो गया तो वजन को कम करने का प्रयास करें, और जो ट्रीटमेंट मैंने आपको सिखाया है ये ट्रीटमेंट आपको रेगुलर करना है। निश्चित ही आपकी पुरानी से पुरानी घुटने की समस्या हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। फिर भी कोई दिक्कत रहती है आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। दिक्कत ज्यादा बढ़ चुकी है, आप ठीक प्रकार से नहीं कर पा रहे, हमारे क्लिनिक पर आप विजिट करें, कुछ दिन ट्रीटमेंट रेगुलर बेसिस पर करें तो आपका ऑपरेशन भी टल जाएगा, और ऑपरेशन के कारण से जो आपका लाखों रुपया खर्च होने वाला है उससे भी आप बच जाएंगे। और ऑपरेशन के बाद जो आपको बेड रेस्ट करना है उसके दौरान आपको जो परेशानी आने वाली है उससे भी आप हमेशा के लिए बच सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूं वीडियो आपके लिए बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाली है। दोस्तों आप अगर हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और बेल आइकन बटन तो जरूरी दबा लें, जिससे कि जो भी वीडियो हेल्थ पर हम बनाए उसका नोटिफिकेशन टाइम आपको मिलता रहे। धन्यवाद।